दोस्तों, क्या आप अर्बन मंकी कंपनी के बारे में जानते हो, जो कि शार्क टैंक पर फंडिंग ना मिलने के बाद भी इस कंपनी का ग्रोथ स्काई रॉकेट की तरफ हो रहा है। पहले इस कंपनी का सेल पर मंथ 1 करोड़ के आसपास हो रहा था, बट शार्क टैंक पर जाने के बाद इस कंपनी का सेल पर मंथ 3 करोड़ तक पहुंच गया। फाउंडर 1% इक्विटी के लिए 1 करोड़ फंड रेज करना चाहता था, जो कि कंपनी का वैल्यूएशन 100 करोड़ होता है। बट शार्क, अश्विनी ग्रोवर, अमन गुप्ता, पीयूष बंसल ये 10 करोड़ की वैल्यूएशन पर फंडिंग देना चाहते थे। शार्क टैंक पर अर्बन मंकी को फंडिंग तो नहीं मिली, पर आज ये तगड़ी ब्रांड है।